आज हमारे पास एक जॉब आया था जिसमें 28 मिलीमीटर का होल करना था। पर प्रॉब्लम यह थी कि हमारी ड्रिल में 28 मिलीमीटर की बिट लगती ही नहीं। अब काम रुक नहीं सकता था, इसलिए जॉब को लेथ मशीन पर ले गए। डॉग चक नहीं लगा था तो थोड़ा जुगाड़ लगाया और ट्रू चक पर ही सेट कर दिया। होल तो परफेक्ट हो गया। पर हाँ, ये थोड़ा डेंजरस था। लेकिन क्या करें, मशीनिस्ट की लाइफ में हर काम थोड़ा डेंजर वाला ही होता है।